वेलकम टू दिस व्लॉग्स। आज हम बात करेंगे थरपारकर में रहने वाले कुछ अजीब व तरीन परिंदे और भेड़ बकरियां, कुछ चराने वाले, कुछ धनार जो उसकी प्रोटेक्ट करते हैं। सो इस वीडियो में मैं आपको घर में रहने वाले कुछ परिंदे, शहद और सब के बारे में मैं बताऊंगा। और कुछ फ्लावर हैं, जो फ्रूट्स हैं जो हम खाते हैं, वो भी मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। सो इस वीडियो के एंड तक जुड़े रहना। करीब जाने की कोशिश करेंगे, लेकिन ये पालतू नहीं है, इसलिए ये भागते हैं इंसानों से। ये है, ये मेल और फीमेल है दोनों। अब हमने पिकाक देखे, अब हम आगे जा रहे हैं। ओ वाह, पिकाक ने साउंड भी बहुत अच्छा किया है। आप सुन सकते हैं पिकाक का साउंड, माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है। सो पिकाक की तो थर में रहने वाला यही परिंदा थर की। हम अपना सफ़र जारी रख रहे हैं और अभी एक पिकाक ने बहुत अच्छी साउंड दिखाया है। और यहाँ हम क्या है, देखते हैं कुछ चीज़ है यहाँ पर। ओ, यहाँ पर एक मधुमक्खी भी है। ये मधुमक्खी है, अपना घर बनाकर बैठी है। वाह, ये बहुत डेंजर है। पहली वीडियो में मुझे काट लिया था, अब तो मैं इसका नाम भी नहीं लूँगा। तो चलते हैं फिर भी। ये कोयल का साउंड आप जो सुन रहे हैं वो कोयल का साउंड है। ये है पिकाक। ये जंगली है, पालतू नहीं है, इस वजह से ये इंसानों को कम देखते हैं, इस वजह से ये डरते हैं, भागते हैं। लेकिन हम करीब जाने की कोशिश करेंगे। पिकाक बहुत ब्यूटीफुल बर्ड है, थरपारकर का। ये देखो भाग गया। और हमारा सफ़र अभी भी जारी है और भी इंटरेस्टिंग बातें बताऊंगा मैं आपको। वीडियो के एंड तक जुड़े रहना। ये पेरू है, इसको सिंधी में पेरू बोलते हैं। थरपारकर अभी तो पूरी तरह सूखा पड़ गया है, क्योंकि बरसात पर यही सरसब्ज होता है, लेकिन अभी ये सूखा पड़ गया है। अभी इसमें ऐसी कोई सूख गए हैं, ट्रीज हैं वो भी सूख गए हैं। ये जैसे देखो, ये सारी चीज़ें सूख चुकी हैं। अब अल्लाह ताला की रहमत, बरसात बारिश जब पड़ेगी तो फिर ये कोमरी से भी माशाल्लाह थर जो है ना वो बहुत अट्रैक्टिव होगा। बारिश की सीज़न में थर बहुत अट्रैक्टिव होता है। और हमारा सफ़र अभी भी जारी है, हम जा रहे हैं। एक और हमने पिकाक देखा है। मैंने पहले ही बताया था ये जंगली है, पालतू नहीं है, इसलिए लोगों से भागते हैं, इंसानों को देखते हैं भागते हैं। हर कोई जो बाहर का परिंदा है वो इंसान को देखकर भागता है, क्योंकि उसे डर लगता है कि इंसान उसे कुछ कर ना दे, इस वजह से। यहाँ पर कुछ भेड़ भी देखी हैं, इसका धनार भी होगा इसे चराने वाला, क्योंकि लाजमी है, ये जंगलात हैं, यहाँ पर जानवर हैं, बहुत ज़्यादा जानवर हैं जो उसे
खाने की कोशिश करते हैं। और हम धनार इस रिडों भीड़ के धनार के पास जाएंगे। ये देख सकते हो धनार, जो इसको चराने वाले को सिंधी में धनार बोलते हैं। और यहाँ पर ये छोटा सा एक भीड़ का बच्चा है और ये है उसके धनार। ये भीड़ आपकी है, ये भीड़ आपकी है। आप कहाँ से आते हो यहाँ? अगर मेरा बनाया हुआ ये व्लॉग आपको पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।